अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ सब भाई खैरियत से होंगे। तो रिटर्न टेस्ट जो हुए थे कैनाल पटवारी के, उसके बाद जो है वो टाइपिंग टेस्ट स्टार्ट हो गए हैं मुख्तलिफ सर्कल्स के। तो आज बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है। सब भाइयों ने जो है वो सारी वीडियो को देखना है, वीडियो को लाइक करना है, वीडियो को शेयर करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलना। तो रिटन टेस्ट जो हुए थे उसके बाद जो टाइपिंग टेस्ट हुआ है उसकी जो है वो रिज़ल्ट आना शुरू हो गए हैं। लाहौर सर्कल का रिज़ल्ट आ गया है। सबसे पहले अगर हम देखें जिन भाइयों ने रिटर्न क्लियर किया था वो टोटल उनकी तादाद 336 कैंडिडेट थी। इसमें जो है वो 66 जो है वो वुमेन कोटा वाले थे, 5 मिनॉरिटी कोटा वाले थे और इसी तरह जो है वो चिल्ड्रन कोटा वाले भी थे, स्पेशल थे 2 और चिल्ड्रन कोटा में जो है एम्प्लॉयज चिल्ड्रन कोटा वो जो है वो एक कैंडिडेट ही था। ये टोटल जो है वो 336 कैंडिडेट ने रिटन टेस्ट क्लियर किया था। लेकिन अगर हम टाइपिंग रिजल्ट जो 15G लाहौर सर्कल का आया है इसकी बात करें तो टोटल सिर्फ इसमें 71 कैंडिडेट्स जो है उन्होंने टाइपिंग टेस्ट पास किया है, जिसमें 12 जो है वुमेन कोटा वाले हैं, 2 मिनॉरिटी कोटा, तो स्पेशल पर्सन कोटा और इसके साथ जो है वो एम्प्लॉयज़ चिल्ड्रन कोटा को एक भी स्टूडेंट नहीं है जिन्होंने अपना टाइपिंग टेस्ट क्लियर किया हो। तो तकरीबन ये 20% बन रहे हैं कि 20% जो है वो कैंडिडेट्स ऐसे हैं जिन्होंने अपना टाइपिंग टेस्ट क्लियर किया है। तो इनके बहुत ज़्यादा मौके हैं। बेसिक आम तौर पे एक सीट के लिए 3 कैंडिडेट्स को बुलाया जाता है इंटरव्यू के लिए, लेकिन अब ये 71 कैंडिडेट हैं और पोस्ट 30 हैं, तो ये मेरे ख्याल से 2 बन रहे हैं, एक सीट पे 2 कैंडिडेट्स या मैक्सिमम कुछ जैसे एम्प्लॉयज चिल्ड्रन की है वो उनकी सीटें वापस चले जाएंगी तो वो एक सीट पे 3 जो है वो कैंडिडेट्स इंटरव्यू देंगे। तो सारे भाई जो है वो अपनी टाइपिंग स्पीड पे तवज्जो दें और जिन सर्कल्स का भी टाइपिंग टेस्ट होना है वो भी से अपनी तैयारी कर लें। और इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं कि मैंने एक वीडियो बनाई है बेस्ट गेम जो है वो टाइपिंग स्पीड के हवाले से है कि वो एक गेम है रेस गेम। उसमें आप जो है वो टाइपिंग करके गेम की तरह उसे एंजॉय भी कर सकते हैं और अपनी स्पीड भी बढ़ा सकते हैं। बहुत ही अच्छी गेम है। तो आप जो है वो देखने के लिए मेरी चैनल को विजिट करें और चैनल पे वो वीडियो मैंने अपलोड की हुई है और मैंने दिखाया है कि मेरा खुद टाइपिंग टेस्ट है फैसलाबाद सर्कल में, तो उसमें अल्हम्दुलिल्लाह मेरी 55+ वर्ड पर मिनट स्पीड आई है। तो सब भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लें और किसी का अगर कोई क्वेश्चन हो तो वो कमेंट सेक्शन में जो है वो मेरे से पूछ सकता है। थैंक यू।